आज मैं बना रही हूँ सबका मनपसंद टमाटो सूप। तो सूप को बनाने के लिए मैंने जो है 7 से 8 लाल लाल टमाटर ले लिए हैं और इनको रफली ही चॉप कर लेंगे। ज़्यादा बारीक इनको काटने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इनको बॉईल ही करने वाले हैं। और साथ ही साथ जो है गैस के ऊपर कढ़ाई भी चढ़ा दी है और उसमें लगभग 1 गिलास पानी डाल दिया है ताकि जैसे ही टमाटर हमारे कट के तैयार हों वैसे ही हम तुरंत ही टमाटर को कढ़ाई में डाल दें। तो बिल्कुल टमाटर कट चुके हैं तो इनको हम बॉईल पानी में डाल देंगे और अब इसमें डालेंगे हम कुछ धनिए के डंठल। तो धनिए के डंठल डालने से सूप में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, तो इनको ज़रूर डालिएगा। और साथ ही साथ 8 से 10 काली मिर्ची तीखा करने के लिए और 2 से 3 लौंग, एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का। दालचीनी का फ्लेवर जो है सूप में बहुत ही बढ़िया आता है। और साथ ही साथ हम डाल देंगे जो है स्वाद के अनुसार नमक। तो इसी टाइम हम नमक डाल रहे हैं, बाद में अगर कम लगा तो हम बाद में डाल देंगे। अब क्या करेंगे, इसको 5 से 7 मिनट ढक के बॉईल कर लेंगे। तो बिल्कुल 5 से 7 मिनट हो गए हैं और हमारे टमाटर भी आप देख रहे हैं बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। थोड़ा सा इनको करछी की सहायता से दबा देंगे ताकि ये और भी जल्दी सॉफ्ट हो जाएं और बिल्कुल गल जाएं। तो अब गैस बंद कर देंगे। अब क्या करेंगे, इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लेंगे और जब ठंडा हो जाए तो इसको हम डाल देंगे उठा के मिक्सी के जार में। तो हमें इसका एक बारीक जो है पेस्ट बनाना है, जितना भी बन सके। और साथ में हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा अदरक। तो आजकल मौसम ऐसा हो रहा है कि बार बार में हमारे यहाँ बारिश आ रही है, बार बार में धूप आ रही है, तो बिल्कुल हमारा सूप